टू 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 टू। ओ गाइस, डोरेमोन। यहाँ पर भी कुछ हो सकता है शायद। ये देखो डोरेमोन के सामने। ओ चाबी। ओ और एक डोरेमोन छोटा सा। ओके, बजाओ ढोल बजाओ, तुम भी बजाओ। ओए ओहो, नहीं बजा रहा है। ये देखो, इसको थोड़ा कहानी दे देते हैं। ये देखो खाना है उसका, खा ले यार। ओह, यहाँ पर भी कुछ है। हो ओके, इसको वहां रखते हैं। और ये देखो, ओके ओके, और कुछ नहीं। ओ, और भी कुछ मिल रहा है। बहुत सारी चीजें यहाँ पर है गाइस। ये देखो, वाह, ये तो गाड़ी है। कौन सा व्हीकल? ओ, ये तो जेसीबी। ये देखो, उठा दिया मैंने यहाँ से और यहाँ पर खुदाई करते हैं। वाह, व्हाइट कलर में। और एक कार, किसका यार? ओके, इसको निकालते हैं। ओ, पुलिस कार, इनोवा। ओके ओके, यहाँ पर रखते हैं और यहाँ पर खुदाई करते हैं। ओ नो नो नो, रेड कलर का। ये क्या? ये देखो, नंबर भी है। ओके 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 ओके, इसको वहां से निकाल लेते हैं यार। ये देखो, रेड कलर में इतना बढ़िया कार मिट्टी के अंदर कौन घुसा दिए यार? तो चलो यहाँ पर खुदाई करते हैं। वाह, येलो कलर में और एक जेसीबी है क्या? नो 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 नो, ये तो जेसीबी नहीं, ये और कुछ हो सकता है। गाइज, आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो यार जल्दी। ओ, ये तो फायर ब्रिगेड, फायर ट्रक। ओके, यहाँ पर रखते हैं और चलो खुदाई करते हैं। यहाँ पर कुछ मिलता है या फिर नहीं, देखते हैं। गाइज, आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो और इस वीडियो को लाइक करो। ये देखो, चक्का घूम रहा है। ओके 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 ओके। ओ, इसके पीछे दरवाजा क्यों है यार? ये क्या है? हमें भी नहीं पता। उठाते हैं। ओह, ये तो एम्बुलेंस है। ये देखो पीछे की तरफ। ओ, ऐसे खुलता है। एम्बुलेंस है ये, इसीलिए इसको वहां पर रखते हैं। ठीक है, और चलो खुदाई करते हैं यहाँ पर। ओ ओह, ये क्या है? नो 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 नो। ओह, और एक बुलडोजर मिल रहा है क्या? वाह, फाइनली मिल गया। ओके ओके, इसको वहां पर ऐसे खुदाई करते हैं। ओ, रेड कलर का, और क्या है ये? नहीं पता, तो इसको वहां रखते हैं और जेसीबी से। ओ वाह, ये देखो, येलो कलर में हेलीकॉप्टर। ये देखो। ओके, इसको वहां पर रखते हैं और चलो यहाँ पर भी खुदाई करते हैं कुछ तो नहीं है। वाह, येलो कलर में और क्या है ये? बस, हाँ, स्कूल बस। ओके ओके ओके, ये देखो, वेरी नाइस। ओके, और यहाँ पर खुदाई करते हैं। वाह, ओ, व्हाइट कलर में क्या? एरोप्लेन। वो फुम ऐसे फ्लाई करता है। इसको वहां पर रखते हैं और यहाँ पर खुदाई करते हैं। ब्लू कलर में क्या है यार? ओ, ये तो कार है। ओ, ये कैसा व्हीकल? ये देखो, दरवाजा खुल रहा है। ओके, बंद करते हैं और वहां रखते हैं। यहाँ पर देखते हैं कुछ है। नो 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 नो। वाह, इतना बड़ा ये क्या है गाइस? निकालते हैं। ये देखो, ये तो घर है। हाउस निकल कर आया है यहाँ से। ओके, ये देखो, सारा हमने कलेक्ट कर दिया। अब और एक काम करेंगे, यहाँ से एक रोड को हम निकालेंगे। ये देखो। ओ वाह, तो चलो पुलिस कार को बुम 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 बुम। ओ, गिर गया गिर गया। तो चलो मिट्टी से भर देते हैं और आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो यार जल्दी, वीडियो को भी लाइक कर दो। ओ, हेल्प करो। ओके ओके, हम समझ गया। इसको वहां से निकलना पड़ेगा हमें। पुम पुम पुम। ये देखो, इसको ऐसे निकलना पड़ेगा हैंड से और इसको नीचे करेंगे। ओके, वाह, तो यहाँ पर देखते हैं कुछ है। वो, ये क्या? डायनासोर। नो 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 नो, ये तो क्या करेगा? ये क्या है? वो मिट्टी के अंदर, ये ऐसे कैसे यार? ओके ओके, यहाँ पर देखते हैं। वाह, ये देखो, इतना बड़ा चक्का घूम रहा है यहाँ पर। शायद बड़ा ट्रक होगा ये। ओ, सच में इतना बड़ा ट्रक। ओके, यहाँ पर रखो और यहाँ पर हम पीछे का साइड। ओ, यहाँ पर मिल गया ऑरेंज कलर में। ओ, ये तो ऑयल टैंकर है। ये देखो। ओके ओके ओके, इसको वहां रखते हैं। ये देखो, नो नो नो, इसको हम वहां रखेंगे और इसको नो, डायनासोर को रखेंगे और इसको भी वहां रखेंगे। हो, वाह, यहाँ पर क्या है गाइस? चलो देख लेते हैं। इतना बड़ा।
ओ इसको निकालना पड़ेगा। वाओ, साइकिल, वेरी नाइस। ये देखो गाइस, आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो और इस वीडियो को जल्दी लाइक कर दो, ठीक है। ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना है मेरे को। यहाँ पर हेलीकॉप्टर निकालेगा हम और आप देखेगा, ठीक है। वो देखो हेलीकॉप्टर, तो इसको रखते हैं वहाँ पर और इसको पंखा ऐसे लगा देते हैं। वो हो, आप कर लो यार। नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए कम से कम तो सब्सक्राइब कर दो इस चैनल को और इस वीडियो को लाइक कर दो और आज हम बाय कहेंगे।